خواتین و حضرات اب سے کچھ ہی دیر بعد وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان قوم سے خطاب فرمائیں گے وزیر اعظم کے خطاب سے پہلے تلاوت کلام پاک اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ وَمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ الله العظيم رحم فرمانے والا ہے وہ رحمان ہی ہے اور سب درخت قرآن سکھایا اسی کو سجدہ کر رہے ہیں اسی نے اور اسی نے آسمان کو بلند کر رکھا ہے اور اسی نے
عدل کے لیے سکھایا, ترازو قائم کر رکھی ہے اور چاند تاکہ تم اسی کے مقابلے میں حساب سے چل رہے بے اعتدالی نہ کرو, اور زمین میں پھیلنے والی بوٹیاں اور سب درخت اسی کو سجدہ کر رہے ہیں, اور اسی نے آسمان کو بلند کر رکھا ہے, اور اسی نے عدل کے لیے ترازو قائم کر رکھی ہے تاکہ تم تولنے میں بے اعتدالی نہ کرو, اور انصاف کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو اور تول کو کم نہ کرو. زمین کو اسی نے مخلوق کے لیے بچھا دیا, اس میں میوے ہیں اور خوشوں والی کھجوریں ہیں اور بھوسے والا اناج ہے اور خوشبودار پھل اور پھول ہیں. بس اے گروہ جن و انسان, تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ خواتین و حضرات, وزیراعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں آج سب سے پہلے سارے اپنے کارکنوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو 22 سال پہلے جو میرے ساتھ شروع ہوئے تھے اس تحریک میں, اس جہاد میں. یہ اصل میں دو قسم کی سیاست ہیں, ایک انسان کرتا ہے ایک کریئر بنانے کے لیے, اور دوسرا جو کہ میرے رول ماڈل قائد اعظم محمد علی جناح, وہ ایک مشن کے لیے پولیٹکس کرتے ہیں, جو کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں آ کے ایک مشن کے طور پہ ایک دنیا کی تاریخ پہ انقلاب لے کے آئے. تو میں کبھی بھی اس کو ایک کریئر نہیں سمجھتا تھا, ایک پروفیشن نہیں سمجھتا تھا. میں آیا تھا اس ملک میں آج سے 22 سال پہلے پولیٹکس کرنے, اور میرا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے ملک کو وہ ملک بنائیں جو اس کو بننا چاہیے تھا, یعنی کہ علامہ اقبال کی جو خواب تھی کہ ایک اسلامی فلاحی ریاست, جدھر ہم نے ایک دنیا میں مثال دینی تھی کہ حقیقی اسلام کیا ہے, وہ مدینہ کی ریاست میں کیا چیزیں تھیں جس نے ایک دنیا میں اتنا بڑا ایک انقلاب لے کے آئی. ایک قوم جو کچھ بھی نہیں تھی, تھوڑے سے قبیلے تھے, انہوں نے دنیا کی امامت کی. تو میں آج ان ساتھیوں کو یاد کر رہا ہوں, خاص طور پہ دو جو میرے ساتھ شروع ہوئے تھے. ایک احسن رشید, جنہوں نے آج سے 22 سال پہلے میرے ساتھ شروع ہوئے تھے اور وہ کینسر کی جنگ ہار گئے اور وہ آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں, اور دوسری سلونی بخاری, وہ بھی شروع میں ہمارے ساتھ چلی تھی اسی مشن پہ, اور وہ آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں. تو میں ان کو خاص یاد کر رہا ہوں, لیکن میں ان سارے کارکنوں کو آج سلام پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو بڑے مشکل وقت پہ میرے ساتھ چلے, جن کا گھروں میں مذاق اڑا کرتا تھا, لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے کہ کس ٹانگے پارٹی کے ساتھ آپ لگے ہوئے ہیں. تو میں آج سب کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کے بغیر میں یہاں نہیں پہنچ سکتا تھا. اچھا, میں سب سے پہلے آپ کے سامنے, اپنی قوم کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ آج ہم کدھر ہیں. پھر میں آپ کو بتاؤں گا
कि हम आज किधर हैं, किन मसले मसाइल पे हैं, हमारे ऊपर किस तरह के चैलेंजेस हैं, और फिर इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा इनका हल क्या है। तो सबसे पहले ये समझ जाएं कि पाकिस्तान की तारीख में कभी भी इतने मुश्किल माशी हालात नहीं थे जो आज है। आज पाकिस्तान का जो कर्जा है वो 28,000 अरब रुपए का है। आज से 10 साल पहले पाकिस्तान का कर्जा 6,000 अरब रुपया था, यानी 60 साल की तारीख में जो हमारा टोटल कर्जा था वो 6,000 अरब रुपया था। ये गया 2013 में 6,000 से 15,000 अरब, और 2013 में 15,000 अरब से आज पहुंच गया 28,000 अरब। यानी इस इतना ज़्यादा कर्जा जो पाकिस्तान के ऊपर चढ़ा हुआ है, ये आप ये सोच लें कि हमारी सारी तारीख का जो कर्जा था और जो पिछले 10 साल में कर्जा चढ़ा है, ये भी एक ऐसी चीज़ है कि इंशाल्लाह आपके सामने हम लेके आएंगे कि ये किधर गया पैसा, ये अगर इतना ज़्यादा कर्जा चढ़ा तो हमने क्या किया इस पैसे से। तो इंशाल्लाह ये तो बाद की बात है। जो आपको दूसरी चीज़ समझनी चाहिए वो ये कि आज हमारे हालात ये हैं कि हम जो कर्जों के ऊपर हम सूद दे रहे हैं, उस सूद को देने के लिए हमें कर्जे लेने पड़ते हैं। यानी कर्जे उतारने के लिए नहीं, कर्जों के ऊपर, सूद के ऊपर आज हम कर्जे ले रहे हैं। जो आखिरी साल था पीपल्स पार्टी की हुकूमत का, उनका जो सालाना बैरून मुल्क का कर्जा था वो था 2 अरब डॉलर। ये पिछले एक साल में हर महीने हमें 2 अरब डॉलर का कर्जा लेना पड़ रहा है। जब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट गई 2013 में तो 60 अरब डॉलर हमारा बैरूनी मुल्क का कर्जा था, आज 95 अरब डॉलर है। और ये है असल मुल्क का मसला कि हमारे बैरूनी मुल्क के कर्जे इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि आज हमारा जो रुपए के ऊपर प्रेशर है वो सारा है ही इस वजह से कि हमारे बैरूने मुल्क के कर्जे इतनी तेज़ी से बढ़े और उधर पहुंच गए हैं कि आज हमें मुश्किल सबसे ज़्यादा पड़ी हुई है कि इनका हम कैसे ये वापस करें। मैं उसके ऊपर भी आऊँगा अभी कि ये हमने ये कैसे हल करना है। घबराने की बात नहीं है, मैं आपको इंशाल्लाह इसका हल बताऊँगा। लेकिन मैं दूसरी चीज़ जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये कि एक तरफ कर्जे चढ़े हुए हैं, एक तरफ पाकिस्तान की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी कि जो एक माशरा अपने इंसानों के ऊपर खर्च करता है और इंसानों के जो हालात हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये यूनाइटेड नेशंस यूएनडीपी की रिपोर्ट है, यानी ये इमरान खान नहीं कह रहा, ये यूएनडीपी की रिपोर्ट है। इसके मुताबिक हमारे पाकिस्तान के अंदर दुनिया में हम वो 5 मुल्कों में से हैं जो सबसे ज़्यादा हमारे बच्चे 5 साल की उम्र से कम मरते हैं गंदा पानी पीने की बीमारियों से। ये दुनिया में हम 5 उन मुल्कों में हैं जिधर सबसे ज़्यादा बच्चे मरते हैं। उन 5 मुल्कों में पाकिस्तान है जिधर सबसे ज़्यादा हमारी औरतें डिलीवरी के वक्त मरती हैं। दुनिया में ये हम टॉप 5 मुल्कों में से हैं। हम बदकिस्मती से उन दुनिया के मुल्कों में से हैं जिधर सबसे ज़्यादा एक बीमारी है, और ये सबसे अफसोसनाक चीज़ है, इसको कहते हैं स्टंटेड ग्रोथ। स्टंटेड ग्रोथ का मतलब ये कि जो बच्चे हैं उनको जब खुराक पूरी नहीं मिलती, उनको न्यूट्रिशन पूरी नहीं मिलती, तो वो ना उनके जहन पूरी तरह, उनका दिमाग पूरी तरह बढ़ता है और ना वो कद पे पहुँचते हैं। मैं आज ये लोगों को बताता रहा हूँ, लोगों को समझ नहीं आती, तो ये मैं आज आपको एक पिक्चर दिखा रहा हूँ। ये अगर आप पिक्चर देखें, इसमें एक तरफ 2 साल का बच्चा दिखाया हुआ है जिसकी एक नॉर्मल ब्रेन है, यानी वो उसको सही गजा मिल रही है और उसकी जो जेन है वो सही तरह बड़ा हो रहा है, एक तरफ ये है। और दूसरी तरफ ये आप बच्चा देख रहे हैं, क्योंकि इसको गजा पूरी नहीं मिल रही, आप देख रहे हैं कि इसका जो पूरा दिमाग है वो पूरी तरह बढ़ ही नहीं रहा। और ये हम 45% पाकिस्तान के बच्चों की बात कर रहे हैं, यानी तकरीबन हर दूसरा पाकिस्तानी बच्चा, क्योंकि हम उनको पूरी गजा नहीं दे रहे हैं, उनको न्यूट्रिशन पूरी नहीं मिल रही,
उनका वो जिंदगी के जो जिंदगी की रेस है उसमें शुरू से ही पीछे रह गए हैं। वो मुकाबला ही नहीं कर सकते, वो 21वीं सदी में आगे ही नहीं जा सकते। उनके माँ बाप के ऊपर सोचे क्या गुजरती होगी वो जब अपने बच्चों का हाल देखते हो। तो ये मैं सिर्फ आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए आज हम किधर खड़े हैं और इंशाल्लाह हम ये कैसे अपना रास्ता बदलेंगे। हमारे पास दो रास्ते हैं, एक रास्ते पे जिधर हम चले आ रहे हैं और हम यहाँ पहुँच गए हैं, एक मकरूज कौम, पैसा ही नहीं, अपने बच्चों के ऊपर खर्च करने के लिए पैसा नहीं, अपने गरीब लोगों को ऊपर उठाने के लिए पैसा नहीं, अपने किसानों को मदद करने के लिए पैसा नहीं, अब हम बच्चों को अपने लोगों को साफ पीने का पानी नहीं दे सकते, हम रोज़गार नहीं दे सकते, कर्जे चढ़ते जा रहे हैं। और दूसरी तरफ एक और रास्ता है, वो जब वो मैं अभी आपको बताऊंगा कि वो दूसरा रास्ता कौन सा है और वो हम कैसे जाएंगे उसके ऊपर। जो और हमारे लिए शर्मनाक चीज़ वो ये है कि पाकिस्तान में जो हमारी साहिब इक्तदार हैं, जो रूलिंग एलीट है, एक तरफ आप ये देख रहे हैं हालात और दूसरी तरफ जो हमारी रूलिंग एलीट है उसका रहन सहन आपको मैं बताने लगा हूँ कि उनका रहन सहन क्या है। प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर है उसके हैं 524 मुलाजिम, 524 मुलाजिम। एक मुल्क एक तरफ मकरूज है, दूसरी तरफ देखें उसकी उसके प्राइम मिनिस्टर यानी मैं, 80 गाड़ियां हैं, 33 बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं, एक एक बुलेट प्रूफ गाड़ी की कीमत 5 करोड़ रुपए से ज्यादा है, और हेलीकॉप्टर है, जहाज है, जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है वो 1100 कैनाल पे है, फिर हमारे गवर्नर हाउसेज हैं उनके ऊपर करोड़ों रुपए का सालाना ये कौम खर्च करती है, फिर हमारे रेस्ट हाउसेज हैं, फिर हमारे चीफ मिनिस्टर हाउसेज हैं, जितनी उनकी गाड़ियां हैं, जितने हमारे सेक्रेटरीज गवर्नमेंट में दो दो तीन तीन कईयों की गाड़ियां हैं, हमारे डीसीज, हमारे कमिश्नर्स बड़े बड़े घरों में रहते हैं कितने कनाल के। एक तरफ एक कौम मकरूज है जो अपने लोगों के ऊपर पैसा नहीं खर्च कर सकती, दूसरी तरफ एक साहिब इक्तदार इस मुल्क में ऐसे रहते हैं, वो बिल्कुल वैसे रहते हैं जब अंग्रेज़ों ने आके इस मुल्क पर हुकूमत की थी और उन्होंने हुक्मरानों की तरह ये बड़े बड़े गवर्नर हाउसेस बनाए थे, क्योंकि हम गुलाम थे। हम जब आज़ाद हुए हम भी वैसे ही रहते हैं, हमें कोई फिक्र नहीं है कि इस मुल्क में हम लोगों की कुछ बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकते, लेकिन हमारा रहन सहन देखें। आप सिर्फ ये देखें कि पिछले प्राइम मिनिस्टर ने बैरून मुल्क दौरों पर कितना खर्च किया है, 65 करोड़ रुपया एक प्राइम मिनिस्टर दौरे पर खर्च करता है, दौरों पे। ये क्या करने जाते हैं बाहर, मुझे कोई ये बताए कि 65 करोड़ रुपया आप दौरों पे खर्च करते हैं, ये किधर जाता है पैसा। स्पीकर नेशनल असेंबली, उनका बजट था 16 करोड़ रुपया और सुना उन्होंने 8 करोड़ रुपया दौरों पे खर्च किया है, ये क्या करते हैं वो जाके, वो कोई मुल्क फतह करने जा रहे हैं, वो क्या करने जाते हैं वहां। तो मैं आज आपके सामने इसलिए सारी बातें रख रहा हूं क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि आप अपने जहनों में डाल लें कि अगर हमने अपना रुख ना बदला हम एक तबाही की तरफ अब जा रहे हैं। अल्लाह कुरान में कहता है कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। हमने अगर अपने आप को इस तबाही से रोकना है हमें अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, हमें तौर तरीके बदलने पड़ेंगे, हमें अपना रहन सहन बदलना पड़ेगा, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो इस कौम के लिए, हमें रहम अपने दिल में पैदा करना पड़ेगा कि हमारी आधी आबादी दो वक्त की रोटी नहीं सही खा सकती। ये अपने जहनों में डाल लें, 45% पाकिस्तान के बच्चे वो उनको ये बीमारी है क्योंकि हम उनको खाना नहीं दे सकते सही तरह। हमें अपने दिल में ये पैदा करना पड़ेगा कि जब तक
जब तक हमने अपनी सोच नहीं बदली और हमने ये नहीं सोचा कि इन लोगों का क्या बनेगा जिनको हमारा 2.25 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर है, 2.25 करोड़ बच्चे स्कूलों में नहीं पढ़ रहे, इनका क्या बनेगा? यानी अगर ये आबादी बढ़ती गई जिस तरह बढ़ रही है, हम अगर इनको तालीम भी नहीं देंगे, जाहिर है तालीम नहीं देंगे तो रोजगार तो नहीं मिलने लगा लोगों को। अगर ये मुल्क इसी तरह जाता रहा, पानी का आगे कौन मसला हल करेगा? कौन इस मुल्क एक पाकिस्तान के लिए मसला एक और आया हुआ है, क्लाइमेट चेंज। हम दुनिया में नंबर 7 वो पाकिस्तान है, नंबर 7 पे जो सबसे ज्यादा मुतासर होगा, जिसको कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, जो मौसम गर्म हो रहा है, हम उस उधर खड़े हुए हैं। तो मैं फिर से आपको कहूंगा कि आज वक्त है कि हम अपनी हालत बदलें। मेरी एक ही, हम सारे मुसलमानों के एक रोल मॉडल हैं जो हम सब फॉलो करते हैं, जो कुरान शरीफ, अल्लाह कुरान में हमें कहता है कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, और वो है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं बड़ा छोटा सा आपको बताऊं कि उन्होंने उन अरबों को जो रेगिस्तान में रहते थे, जो कबीलों में बटे हुए थे, जो आपस में लड़ते थे, जिनके दो तरफ सुपर पावर्स थी, रोमन एम्पायर एक तरफ, पर्शियन एम्पायर एक तरफ, वो दुनिया के अजीम लीडर ने क्या चीज़ें की थी कि वो कबीलों को भी उन्होंने इकट्ठा कर दिया और उन्होंने चंद सालों के अंदर उनको दुनिया की अजीम कौम बना दिया। वो क्या चीज़ें की थी? मैं ज़रा सिर्फ वो प्रिंसिपल्स पहले आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि वो प्रिंसिपल्स जो कौम अपनाती है वो ऊपर चली जाती है। आज जो मैं वो प्रिंसिपल्स बताऊँगा वो सारे मगरबी जमहूरियत में वो प्रिंसिपल्स अपनाए हुए हैं, वो कौमों ने वही चीज़ें अपनाई हुई हैं जो उन्होंने, जिन प्रिंसिपल्स के ऊपर एक कबीलों को, जो जिनके पास कुछ था भी नहीं, दो सुपर पावर्स के सामने खड़ा कर दिया। तो वो मैं आपको बताऊं कि हमने वो क्या हमने अपने आप को बदलना है, वो क्या असूल हैं। सबसे पहले एक कौम के अंदर कानून की बालादस्ती आती है, रूल ऑफ लॉ। इसके बगैर कौम नहीं उठ सकती। जो भी सिविलाइजेशन ऊपर जाता है उनका कानून के ऊपर अमल करना, उनका कानून लोगों के लिए एक बराबर होता है। कानून होता ही कमज़ोर को ताकतवर से तहफ़ देने का। तो उन्होंने सबसे पहले कानून की बालादस्ती कायम की और उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि अगर मेरी बेटी भी कानून तोड़ेगी उसको भी मैं सजा दूंगा। यानी कानून के ऊपर कोई नहीं है। दो खलीफा वक्त, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला और हज़रत अली कटहरा के अंदर खड़े हुए, अदालत में गए। हज़रत अली एक यहूदी शहरी से केस हार जाते हैं, खलीफा वक्त एक यहूदी शहरी से केस हारता है। दो चीज़ें सामने आती है कि एक, सारे लोग कानून के सामने, खलीफा भी कानून के नीचे है, और दूसरा कि अकलियतें वो भी बराबर के शहरी हैं। यानी ये उस वक्त जब ये ऐसी सोच नहीं थी तब उन्होंने ये कहा कि कानून के सामने सारे इंसान एक बराबर हैं। फिर उन्होंने ज़कात, अब ज़कात का कॉन्सेप्ट क्या चीज़ थी? ज़कात का मतलब कि हैसियत के मुताबिक लोग टैक्स देंगे, जितना ज़्यादा मेरे पास पैसा उतना ज़्यादा मेरे ऊपर जिम्मेदारी, मैं उनके लिए पैसा खर्च करूं जिनको अल्लाह ने ज़्यादा नहीं दिया। ये इसको कहते हैं प्रोग्रेसिव टैक्सेशन। ये आज मग़रिब के अंदर है। आप ये जो बड़े, जिनको मैं बड़ी सिविलाइज्ड कौमें कहता हूँ, स्कैंडिनेविया, ये नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, अगर आप वहाँ देखें तो वहाँ प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है। पैसे वाले लोग टैक्स देते हैं, उनके टैक्स से निचले तबके की बुनियादी ज़रूरियात पूरी की जाती हैं, तालीम, गरीबों की आला तालीम, आला इलाज हस्पतालों में, बेरोज़गार हो जाए उनको पैसे मिलते हैं, अदालत में जाएँ उनके लिए हुकूमत वकील करके देती है। ये आज ये सारी चीज़ें मगरब में, ये मदीना की रियासत में चीज़ें आई थी। ज़कात हैसियत के मुताबिक ज़्यादा पैसे लेते थे, वो पैसे से मज़दूरों को, बेवाओं को, यतीमों को, गरीबों को, स्टेट उनकी मदद करती थी। और फिर मदीना की रियासत के अंदर हज़रत उमर की कॉल थी कि अगर कुत्ता भी भूखा मरे मेरी रियासत में, मैं ज़िम्मेदार हूँ। यानी सिर्फ इंसानों की
जिम्मेदारी नहीं थी, जानवरों की भी जिम्मेदारी थी। आज मगरब में ये है, मगरब में आज आपको कुत्ते नहीं भूख मरते देखते, आप जानवरों को अस्पताल हैं वो नहीं आप सड़कों पे मिलते भूखे मरते हुए। जो आज हमारे इंसानों का हाल है वो जानवरों का उनका बेहतर हाल है। वो जो असूलों के ऊपर उन्होंने मदीना की रियासत जो बनाई थी, मेरिट का निज़ाम था, आज मगरब में बेहतरीन मेरिट का निज़ाम है। आज हमारे मेरिट देखे वहाँ देखे, और मेरिट का निज़ाम ये था कि जो भी डिज़र्व करता है। खालिद बिन वलीद ने मुसलमानों को तकरीबन शिकस्त दे दी थी जंग उहद में, लेकिन उनको उन्होंने सिपा साल बनाया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मेरिट थी, जो मुसलमान ऊपर गए थे मेरिट का निज़ाम था। आज आप ये सारी चीज़ें देख लें, ये सारी चीज़ें मगरब में हैं, यहाँ नहीं हैं। फिर जिम्मेदारी क्या थी जो जो मुल्क का जो खलीफा था, जो मुल्क का सरबरा है, उसकी जिम्मेदारियां क्या थी? सबसे पहले सादिक और अमीन, सच्चा इंसान। ये आज मगरब के अंदर कि दो उनके अमेरिकन प्रेसिडेंट निकाला गया झूठ बोलने पे, बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर झूठ बोलने पे निकाला गया। तो सादिक और अमीन वो मदीना की रियासत में सबसे अजीम लीडर, सारे खलीफा। दूसरी चीज, अपने आप को अवाम के सामने एहतसाब के लिए प्रेजेंट करते थे। हजरत उमर मस्जिद में खड़े थे, आम आदमी ने पूछा ए उमर किधर से कपड़े लिए, जवाब दिया उन्होंने कि हाँ जी मैंने ये मेरे बेटे से पैसा लिया। यानी कि हुक्मरान कानून से ऊपर नहीं, और वो जवाबदेह भी है। आज मगरब में उनके सारे डेमोक्रेसीज के अंदर लीडर्स जवाबदेह हैं, अवाम को जवाबदेह हैं कि अगर वो बताएं कि उनको पैसा किधर से आया। फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, हजरत अबू बकर जब खलीफा बने अपने कपड़े की दुकान फौरी तौर पे बंद की। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि बाकी कपड़े के वाले जो दुकानदार हैं वो मेरा मुकाबला नहीं कर सके, मैं वक्त खलीफा हूं। आज मगरब के अंदर ये कानून है। हमारे सिर्फ एक चीज देख रहे हैं कि हमारे जितने भी साहिब इक्तदार हैं, ये इक्तदार में आने से पहले इनके पास क्या था और आज इनके पास क्या है। यानी इक्तदार में आते ही पैसा बनाने के लिए, मगरब के अंदर जो जमहूरियतें आगे गई हैं वहाँ आपको इजाज़त नहीं है, आप इक्तदार से ज़ात को फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते। और ये 1400 साल पहले मदीना की रियासत में एक कानून बना कि कोई इक्तदार से फ़ायदा नहीं उठा सकता था। फिर तालीम, सबसे ज़्यादा ज़ोर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बदर के बाद पहले से कह दिया कि पैसा भी नहीं था उनके पास, हथियार भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने जब तालीम को तरजीह, तालीम सबसे ज़्यादा ज़ोर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बदर के बाद पहले से कह दिया कि पैसा भी नहीं था उनके पास, हथियार भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने जब तालीम को तरजीह दी सबके ऊपर कि जो भी मक्का का कैदी 10 लोगों को पढ़ा लिखा दे वो आज़ाद हो सकता है, तो एक अजीम इंसान ने, अजीम दुनिया के लीडर ने अपनी कौम को बताया कि तालीम के बगैर एक कौम आगे नहीं बढ़ती। आज हमारा हाल देख लें, 2.25 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। आज आप सोच लें मगरबी कितना वो पैसा खर्च करते हैं तालीम के ऊपर। तो जो प्रिंसिपल्स मदीना की रियासत में बनाए गए थे वो प्रिंसिपल आज मगरब में, और हम एक भी चीज़ नहीं उसके ऊपर चल रहे। तो ये जो आज मैंने आपको शुरू में, आपने घबराना नहीं है, आपको ये जो मैंने चीज़ें बताई कि हमारे हालात कितने बुरे हैं, ये अब हालात इसलिए बुरे हैं कि हम कोई भी उस असूल पे नहीं चल रहे जिसके लिए ये मुल्क बना था। ये मुल्क इसलिए नहीं बना था कि वहाँ जरा हिंदू यहाँ पैसे वाले थे तो वो जाके तब पाकिस्तानी पैसे वाले आ गए, मुसलमान पैसे वाले आ गए, इसलिए नहीं ये मुल्क बना था। ये मुल्क बना था जो इलामा इकबाल, जो मैं समझता हूँ कि पिछले 500 साल में सबसे अजीम मुसलमान जहन था, उन्होंने ये एक ख्वाब था कि हम एक उन असूलों के ऊपर खड़ा करेंगे एक मुल्क को जिसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की रियासत बनाई थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि हमने अब करना क्या है।
اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ میری زندگی گزری ایسی ہے کہ ساری زندگی مجھے لوگ کہتے تھے کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا, کرکٹر نہیں بھی بن سکتے, کپتان نہیں بن سکتے, تیز بولر نہیں بن سکتے, ہسپتال نہیں بن سکتا, پھر دیہات میں پرائیویٹ سیکٹر, یونیورسٹی نہیں بنا سکتا, پھر ٹو پارٹی سسٹم میں تیسری پارٹی نہیں آ سکتی. یہ ساری زندگی میں سنتا رہا ہوں. میں ساری زندگی ایک چیز سیکھی ہے, مقابلہ کرنا. میں انشاءاللہ آپ سب کو, آپ نے میری ٹیم بننا ہے اور میں آپ کو اب اس یہ جدھر ہم کھڑے ہیں میں آپ کو مقابلہ کر کے دکھاؤں گا ہم کیسے نکلیں گے اسے. تو شروع کروں گا اپنے آپ سے. میں پہلے یہ جو ہماری 524 ملازم ہیں, میں ایک تو پرائم منسٹر ہاؤس میں نے آپ کو بتایا میں نہیں رہا, میں نے ایک جو ملٹری سیکٹری کا باہر پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر جگہ ہے, ان کا گھر ہے, اس میں میں رہ رہا ہوں. 3 bedroom کا وہ گھر ہے. 2 ملازم رکھوں گا اور یہ 2 گاڑیاں رکھوں گا. وہ 2 گاڑیاں اس لیے رکھوں گا کہ وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کا ایشو ہے. اصل میں میں اپنے گھر میں رہنا چاہتا تھا, میں یہ بھی پیسہ نہیں خرچ کرنا چاہتا تھا, لیکن کیونکہ ہماری ایجنسیز نے بتایا کہ میری جان کو خطرہ ہے اور مجھے سیکیورٹی کی ضرورت ہے, اس لیے میں یہاں رہ رہا ہوں. نہیں تو میں آرام سے بنی گالا میں رہ سکتا تھا تاکہ کوئی بھی خرچہ نہ ہو. یہ جو گاڑیاں ہیں انشاءاللہ ان کی ہم اب آکشن کریں گے. میں بڑے بڑے بزنس مین کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور یہ جو ہماری بلٹ پروف گاڑیاں ہیں جو باہر سے منگوائی ہوئی ہیں مہنگی مہنگی, ان سب کی ہم آکشن کروائیں گے. یہ سارا پیسہ ہم انشاءاللہ پاکستان کی ٹریجری میں ڈالیں گے. اس کے علاوہ میری جو سوچ ہے کہ ہم سارے گورنر ہاؤسز, ہم جو چیف منسٹر ہاؤسز ہیں, دو جگہ ہمارے چیف منسٹر ہیں, ہم ان کو سب میں سادگی لے کے آپ آئیں گے. خرچے اپنے کم کریں گے, ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے کہ ہم کتنے کتنے اپنے خرچے کم کر رہے ہیں. ہم آپ کو بتائیں گے کہ پہلے کیا خرچے تھے اب کیا ہیں. یہ گورنر ہاؤسز میں کوئی ہمارا گورنر نہیں رہے گا. ان سارے گورنر ہاؤسز کے لیے ہم نے کمیٹی بنائی ہے. یہ کمیٹی ہے دانشوروں کی, اس میں ہر قسم کے ایکسپرٹس بیٹھے ہیں. یہ میٹ کرے گی ابھی کمیٹی انشاءاللہ, جب ہماری کیبنٹ میٹنگ کل سے شروع ہوگی یہ کمیٹی میٹنگ بلاؤں گا. یہ فیصلہ کریں گے کہ ان بڑے بڑے ہم نے ان کے لیے کیا کرنا ہے جس سے عوام کو فائدہ ہو. پرائم منسٹر ہاؤس کا میری جو سوچ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایک اعلیٰ قسم کی یونیورسٹی بنائیں گے جو ریسرچ کرے گی, جس میں ریسرچ ہوگی اور جس میں دنیا سے ہم بڑے بڑے اسکالرس کو بلائیں گے. ایک ٹاپ کلاس پاکستان میں یونیورسٹی بنائیں گے, ایک ایلیٹ یونیورسٹی بنائیں گے. یہ بڑی زبردست جگہ ہے اور یونیورسٹی کے لیے ہونی بھی اچھی سی جگہ ہے. تو ایک تو میرا یہ سوچ ہے, باقیوں کا ہم انشاءاللہ آپ کو بتاتے رہیں گے کہ ہم ان کے لیے کیا کریں گے. ایک ہم پوری اب ٹاسک فورس بنائیں گے, ڈاکٹر عشرت حسین کے نیچے یہ ٹاسک فورس بنے گی اور اس کا کام ہی ہوگا کہ ہم اس ملک میں خرچے کم کریں. ہر ڈپارٹمنٹ بائے بیوروکریسی کے اندر ہر جگہ جدھر خرچے اتنے بڑے ہوئے ہیں اور عوام کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے شاہانہ رہن سہن میں, ہر جگہ اب ہم نے خرچے کم کروانے اور لوگوں کو یہ احساس دلوانا ہے. اور میں آپ کو بھی چاہتا ہوں کہ یہ سب آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہم نے یہ جو بھی پیسہ ہم اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں, ہم ان کا پیسہ لیتے ہیں جو بیچارے 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے, جو ہمیں بچوں کو پڑھا نہیں سکتے. یہ ہمیں اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. نئے پاکستان میں نئی سوچ کی ضرورت ہے. ہم نے یہ پیسہ بچا کے پہلے ان لوگوں پہ خرچ کرنا ہے جو ہمارا طبقہ پیچھے رہ گیا ہے, جن کو ہم معاشرے نے پیچھے, ہماری ریاست نے پیچھے چھوڑ دیا, جن کو ہم نے موقع ہی نہیں دیا کہ وہ بھی آ کے اوپر مقابلہ کریں. تو ڈاکٹر عشرت کے نیچے یہ ٹاسک فورس بنے گی اور اس کا مقصد ہی صرف یہ ہوگا کہ ہم اپنے خرچے کم کریں. میں یہ بھی ایک آپ سب کے سامنے آج کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہماری بڑی بری عادت ہے اور یہ پڑ گئی ہے عادت کہ ہم باہر کے ملکوں سے امداد اور قرضوں پہ گزارا کرتے رہے ہیں اور ہمیں کوئی برا نہیں لگتا کہ یہ ہم لوگوں کے پاس یہ پیسے مانگنے کبھی چلے جاتے ہیں, کبھی
हमारे जो सरबरा होता है कभी किसी मुल्क से पैसा मांगता है, कभी कहीं कर्जे लेते हैं, अभी हम पता है जी IMF अब हमने कर्जे लेने हैं। देखिए कोई मुल्क भी तरक्की ऐसे नहीं करता, कोई मुल्क जो खड़ा होता है वो अपने पैर पे खड़ा होता है। कर्जा होता है एक छोटे से वक्त के लिए, एक मुश्किल वक्त आता है, मसलन जर्मनी और जापान तबाह हो गए दूसरी जंग अजीम में, उन्होंने कर्जा लिया एक पीरियड के लिए, उसके बाद वो कौम अपने पैर पे खड़ी हो गई। हमें अपने पैर पे खड़ा होना है। हम ये ऐसे जैसे हम गुजारा करते आए अब तक हम नहीं कर सकते, आप वैसे अगले कर्जा देने के लिए तैयार नहीं है। और जो कर्जा भी देंगे, देखिए जो कर्जा देता है ना वो फिर आपकी आजादी ले जाता है, आपकी इज्जत ले चली जाती है। अब आपको कितना बुरा लगेगा, पता नहीं आपको बुरा लगेगा नहीं, मुझे कितना बुरा लगेगा कि मैं बाहर जाके लोगों से पैसे मांगूं, कि कभी किसी मुल्क में जा रहा हूं पैसे मांगने कि कभी किसी मुल्क पे जा रहा हूं। मैं अपने मुल्क के लिए शौकत हानम के लिए पैसा मांगने के लिए मैं पाकिस्तान की सड़कों पर निकला हूं, लेकिन पाकिस्तानियों से पैसा मांग रहा था। लेकिन अगर मुझे कोई कहे कि किसी बाहर वाले मुल्क से जाके पैसा मांगो, मुझे भी शर्म आएगी। और आपके लिए कितना बुरा होगा कि जब एक मुल्क का सरबरा पैसे मांगता है तो सारे मुल्क की इज्जत चली जाती है। देखिए दुनिया उसकी इज्जत करती है जो अपनी इज्जत करता है। जो कौम अपनी इज्जत नहीं करती, अपने जिसमें कौमी गैरत नहीं होती, वो दुनिया उसकी इज्जत नहीं करती। हमें बुरा लगता है, मैं कई दफा हुआ हूं, हम बाहर गए हैं, पाकिस्तानियों को लहदा वो लाइन में खड़ा कर देते हैं और दुनिया के लोग जा रहे होते हैं पासपोर्ट देके चले जाते हैं। कितनी शर्म की बात है। हमारी कौम बनती है कुर्बानियां देके, वो बेकारियों की तरह भीख मांगने से कोई कौम अजीम नहीं बनती। हमने अपने पैर पे खड़ा होना है, और कैसे वो मैं अब आपको बताता हूं। पैसा इकट्ठा करना है। इस 20 करोड़ लोगों के अंदर 8 लाख लोग सिर्फ टैक्स देते हैं। 20 करोड़ अवाम में 8 लाख लोग अगर टैक्स देंगे वो मुल्क ज्यादा देर नहीं चलेगा। यहां पैसे वाले लोग हैं, बड़े बड़े घरों में रहते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां चलाते हैं, टैक्स ही नहीं देते। जो इंशाल्लाह मैं आपके सामने वादा करता हूं, सबसे पहले मैंने FBR को ठीक करना है। हमारी पहली कोशिश होगी कि जो FBR है, जिसमें करप्शन इतनी ज्यादा है, लोगों को इतमाद नहीं है, वो टैक्स ही नहीं देते। पहले तो हम FBR को ठीक करें, उसके बाद हम अवाम को ये इतमाद दूंगा कि आपके टैक्स की मैं हिफाजत करूंगा, आपका टैक्स आप पे खर्च करूंगा। पूरी ये जो हम ये कैंपेन चलाएंगे, अब ऑस्टेरिटी कैंपेन सादगी की, ये चलती जाएगी मुसलसल। हम हर रोज आपको बताएंगे कि हमने अवाम का कितना पैसा बचाया। लेकिन जब एक तरफ हम पैसा बचा रहे हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप टैक्स दें। इसको जहाद समझें आप, कि आपने अपने मुल्क की गैरत के लिए टैक्स देना है। आप अगर टैक्स बचाते हैं आप अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते हैं। आप जब आपकी हैसियत है टैक्स देने की और आप टैक्स बचाते हैं, तो याद रखें ये जो गरीब लोग हैं बेचारे, जिनको हम ना पढ़ा सकते हैं ना पानी दे सकते हैं, बेचारे जो किन हालात में रह रहे हैं, कच्ची बस्तियों में जाके देखें, कराची में कभी जाके देखें, वो गंदे नाले के साथ बच्चे वहाँ चीज़ें उठा उठा के खा रहे हैं, यानी हम ये कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। तो हमने ये सोचना है कि ये जो हम टैक्स देंगे इसको ये समझें कि अल्लाह के लिए दे रहे हैं, जिस तरह हम ज़कात देते हैं, ये हमने देना है अपने निचले तबके को ऊपर उठाने के लिए। और इंशाल्लाह मैं आपको ये साबित करूंगा कि हमने अगर ये अपनी रिफॉर्म्स कर दी, हमने आपको ये इत्मीनान दिलवा दिया कि टैक्स आपके ऊपर खर्च होगा, इंशाल्लाह हम ये कभी भी हमारा खसारा नहीं होगा। ये जो आज हमारे सारे मसले ये हैं कि हमारे खर्चे ज़्यादा और हमारी आमदनी कम है, इंशाल्लाह हम अपनी आमदनी पूरी करेंगे। इसके साथ साथ हम एक टास्क फोर्स बना रहे हैं, वो अभी मैं उसका ऐलान करूंगा, कि जो पाकिस्तान के पैसे चोरी होकर बाहर गए हैं मुल्क से, हमने पूरी एक हाई पावर टास्क फोर्स बनानी है, हमने ये पैसा वापस लेके आना है पाकिस्तान में। जिन लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग की है, और अमेरिका की स्टेट डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट है कि हर साल इस मुल्क में 10 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग होती है, यानी कि 1000 अरब इस मुल्क से चोरी होकर बाहर जाता है। ये हमें सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है, ये हैं असल इस मुल्क के मुजरिम। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज कहना चाहता हूं, आप कभी किसी पार्टी को वोट ना दें जिसके लीडर का सारा पैसा इस मुल्क में नहीं है।
जिसका जीना मरना इस मुल्क में नहीं। कैसा वो लीडर है जो अपने सारी बिजनेस और पैसे बाहर रख रहा है और आके लीडरी पाकिस्तान में कर रहा है? ये आपकी अपनी गलती है। अगर कौम ऐसे करेगी कि जो पैसा निकाल के बाहर लेके जा रहा है उस, यानी वो कैसे वफादारी करेगा कौम से अगर उसका अरबों रुपया बाहर पड़ा हुआ है? और जब बाहर पैसा पड़ा होता है तो वो मुताज हो जाता है, वो बाहर से कंट्रोल हो सकता है। इसलिए ये भी साथ साथ ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि आपने उन पार्टीज के जिनके लीडर्स के पैसे बाहर पड़े आपने उनको वोट नहीं देना। उसके बाद हमने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं। एक्सपोर्ट्स तब बढ़ेंगी कि हमारी हुकूमत पूरी मदद करेगी इंडस्ट्रीज़ की, एक्सपोर्ट की जो इंडस्ट्रीज़ है, और इंशाल्लाह वो हमने पूरी बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल बनाई है, उनके साथ हम मीटिंग करेंगे। हम हर रुकावट उनकी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, जो भी रुकावट है उनके रास्ते में एक्सपोर्ट्स की। फिर इन्वेस्टमेंट है, इस मुल्क में सरमायाकारी लेके आनी है। सरमायाकारी के लिए, सरमायाकारों के लिए हम इंशाल्लाह वो भी एक वन विंडो ऑपरेशन बनाने की कोशिश करेंगे। प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट के अंदर एक ऑफिस होगा जो सिर्फ और सिर्फ जो इन्वेस्टमेंट लोग पाकिस्तान में कर रहे हैं, जो रुकावटें उनके लिए, जो मुश्किलात उनके लिए, इंशाल्लाह हम दूर करें ताकि यहाँ सरमायाकारी बढ़े। फिर हमने अपनी स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री, देखिए एक मुल्क की जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, वो छोटी इंडस्ट्री होती है, जो छोटे इंडस्ट्रियलिस्ट, जो छोटा बिजनेसमैन होता है, जो छोटा सरमायाकार होता है, उनके लिए इस वक्त बहुत बड़ी रुकावटें हैं। तो जो वर्ड्स हैं कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी उनके लिए इतनी रुकावटें हैं, इतनी रेड टेप है, इतनी मुश्किल है कि वो इन्वेस्ट नहीं करते, उनके लिए इंशाल्लाह आसानियाँ पैदा करेंगे ताकि वो पैसा इन्वेस्ट करें, फिर रोज़गार लोगों को मिले। उसके बाद मैंने जो हमारी एम्बसीज हैं सारी बाहर, उनको मैंने कल से इंशाल्लाह पैगाम पहुंचाऊंगा कि जो हमारे बाहर पाकिस्तानी काम कर रहे हैं, जो इतना बड़ा इस मुल्क का असास है, जो वहाँ से हमें पैसे भेजते हैं, जिस पैसे पे मुल्क चलता है, तकरीबन 20 अरब डॉलर बाहर से रेमिटेंसेज आती हैं, हमने इंशाल्लाह उनके लिए आसानियाँ पैदा कर ली। उनके लिए हमारी एम्बसीज का काम होगा कि उनकी मदद करें, उनके लिए आसानियाँ पैदा करें। हमारा लेबर है वहाँ, और हमारे कई हज़ार पाकिस्तानी बाहर जेलों में पड़े हुए हैं। फौरी तौर पे मैं अपनी एम्बसीज को कहूँगा कि हमें बताएं कि ये क्यों पड़े हुए हैं, और इनको फौरी तौर पे देखा जाए क्या इनका जुर्म क्या। हम कोशिश करें इनकी मदद करें, जाके उनको ये बताएं कि वो लावारिस नहीं है, हम पाकिस्तानी उनके साथ खड़े हैं। अगर उन्होंने कोई जुर्म किया या वो बेकसूर हैं, कई लोग बेचारे पता चलता है ये जो वॉर ऑन टेरर के बाद वैसे ही पकड़ लेते हैं लोगों को, तो इंशाल्लाह अपनी एम्बसी से इनकी पूरी मदद करेंगे क्योंकि ये हमारा बहुत बड़ा एहसास है। और फिर मैं आ गया ओवरसीज पाकिस्तानीज पे। मैं आज ओवरसीज पाकिस्तानीज को ख़ास आपसे बात करना चाहता हूँ। देखिए हम इंशाल्लाह आपके लिए यहाँ इन्वेस्टमेंट के लिए अपॉर्चुनिटीज़ पूरी पैदा करेंगे। हम ये चाहेंगे कि आप अपना पैसा पाकिस्तान लेके आएँ, पाकिस्तान की बैंकों में रखवाएं। इस वक्त हमें डॉलर्स की बहुत कमी है, क्योंकि मैंने आपको शुरू में बता दिया कि हमारा खसारा इतना बढ़ गया है, जो ट्रेड गैप है हमारा, जो हमारी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में इतना बड़ा गैप आ गया है कि हमें ज़रूरत है इस वक्त डॉलर्स की। मैं चाहूँगा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज हमारे बैंकों में पैसा रखवाएँ, रेमिटेंसेस भी जब भेजते हैं रिश्तेदारों को बैंकों के जरिए भेजें ताकि मुल्क को डॉलर्स मिले। ये हमारा जो ये जो एक मुश्किल वक्त है, इस मुश्किल से ये मुश्किल वक्त गुजारने के लिए मैं अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज को ख़ास कहूँगा कि आप इस मुल्क में हमारी मदद करें, इस वक्त तो हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। उसके बाद करप्शन, ये तीसरा बहुत बड़ा इशू है। करप्शन के ऊपर हमने पूरा अब जोर लगाना है। कोई भी मुल्क जिसमें इतनी ज़्यादा करप्शन हो, मुल्क आगे बढ़ नहीं सकता। करप्शन दो काम करता है, एक तो पैसा जो अवाम पे खर्च होना होता है वो लोगों की जेबों में चला जाता है, दूसरा करप्शन करते वक्त जब साहिब इक्तदार करप्शन करते हैं तो वो मुल्क के इदारे तबाह करके करप्शन करते हैं, नहीं तो वो करप्शन नहीं कर सकते, नहीं तो वो पकड़े जाएंगे। इसलिए करप्शन के ऊपर इंशाल्लाह हम पूरा जोर लगाएंगे। एक तो नैब है, नैब को मैं इंशाल्लाह नैब चेयरमैन से मीटिंग करूंगा, किसी किस्म की उनको मदद चाहिए, उनको हमारे से मैन पावर चाहिए, उनको फंड चाहिए,
हम उनकी पूरी मदद करेंगे उनको उनको पावरफुल बनाने के लिए। उसके साथ साथ मैं एक हम एक कानून पास करने लगे जो हमने पख्तूनख्वा की असेंबली में किया था, उसे कहते हैं विसल ब्लोअर एक्ट। मतलब ये है कि कोई भी आदमी खास तौर पे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में जो भी करप्शन की निशानदेही करता है, जो भी करप्शन की निशानदेही करता है, जो भी पैसा उससे वसूल होगा उसकी निशानदेही करने की वजह से, उसका 20 या 25% उसको जाएगा। यानी को उनको उनको हलाल तरीके से वो पैसा बना सकते हैं अगर वो मुल्क की करप्शन बचाएं और मुल्क का पैसा बचाएं। ये विसल ब्लोअर एक्ट इंशाल्लाह जो पख्तूनख्वा में, ये भी पास करेंगे। और SECP ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको हम इंशाल्लाह इस इदारे को ठीक करेंगे, क्योंकि ये भी पहले इसके ये मिले हुए थे करप्ट लोगों के साथ। और फिर FIA, मैं मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर अपने नीचे रख रहा हूँ, और उसकी वजह ये है कि FIA के जरिए हमने जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है इस मुल्क से और जो करप्शन है उसके लिए मैं खुद इसके ऊपर पूरा नज़र रखूँगा, क्योंकि जब तक ये माफियाज बैठे हुए हैं और यहाँ इस मुल्क को पैसा चोरी कर करके बाहर लेके जा रहे हैं, तो ये याद रखें कि हम ये जो हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट है, हमारे इंसान हैं जिनको हमने उठाना है ऊपर, हम नहीं उठा सकेंगे, लिहाजा इसके ऊपर मैं खुद नज़र रखूँगा। मैं आपको अभी भी ये बता दूं कि जब ये हम हाथ डालेंगे करप्ट लोगों के ऊपर, अब सब तैयार हो जाएं, ये शोर मचाएंगे। ये करप्ट लोग जो हैं, जो अभी तक बड़े आराम से पैसा बना रहे थे, ये हर जगह बैठे हुए हैं, डिपार्टमेंट्स में माफिया बैठे हुए हैं, FBR के अंदर माफिया बैठे हुए हैं, ये हर जगह लोग वो बैठे हुए हैं जो एक करप्ट निज़ाम से पैसा बना रहे थे। तो जब इनके ऊपर हाथ डलेगा, ये अपने जहन में डाल लें कि शोर मचाएंगे, और ये शोर हर किस्म का मचाएंगे, शायद सड़कों पे भी आएँ, जमहूरियत भी ख़तरे में आ जाएगी क्योंकि जब इनकी करप्शन के ऊपर हाथ डलेगा। लेकिन आपने मेरे साथ खड़े रहना है, क्योंकि हमने या ये मुल्क बचेगा या ये करप्ट लोग बचेंगे, तो इसलिए तैयार हो जाएं इसके लिए। और मैं फिर से आपको कहता हूँ कि अल्लाह ने मेरी ट्रेनिंग कराई है मुकाबला करने के लिए, तो इंशाल्लाह मैं इनका पूरी तरह आपको मुकाबला करके दिखाऊँगा। फिर हमने सबसे ज़्यादा चीज़ आम लोगों के लिए, हमने इंसाफ का निज़ाम ठीक करना है। मैंने चीफ जस्टिस के साथ हमने मीटिंग करनी है, हमने ये जो अदलिया अदालतों में जो लोग सालों सालों केसेस चलते हैं, नीचे मसले हैं, कचहरियों में मसले हैं लोगों के, आम आदमी को मुसीबत है, ज़मीन के केसेस हैं, कई साल चलते हैं, लोग बेचारे अगले जहान में चले जाते हैं लेकिन ज़मीन के केस हल नहीं होते। हमने चीफ जस्टिस साहब के साथ बैठ के बात करनी है, जो हमने पख्तूनख्वा में किया था, वहाँ भी हमने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ बैठ के एक सिविल प्रोसीजर कोड में अमेंडमेंट की थी। एक साल के अंदर अंदर सारे केसेस, सिविल केसेस का हमने फैसला किया था होगा, और वो हमारे साथ अदलिया भी थी, उन्होंने भी हमारे साथ पूरी तरह तावन किया। और अब हम इंशाल्लाह नेशनल लेवल के ऊपर ये करेंगे कि केसेस एक साल से ज़्यादा केसेस को नहीं जाना चाहिए, हम सारों को मिलके इस हम अपने अवाम के लिए, यानी हम ये अवाम से ये जुल्म नहीं कर सकते कि जुर्म होता है और सज़ा नहीं मिलती, तो इंशाल्लाह एक ऐसा निज़ाम लाएंगे कि एक साल के अंदर केस का हल हो। और मैं चीफ जस्टिस साहब से आज ये ख़ास रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि कई बेवाएँ हैं, उन्होंने मुझे अप्रोच किया हुआ है, वो बेचारी उनकी ज़मीनों के ऊपर कब्जे हुए हैं, ज़मीनों के केसेस हैं, वो बेचारी रुल गई हैं, सालों सालों बेचारे गुजर गई हैं और उनके केसेस के हल नहीं होते। तो मैं चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट करूँगा कम अज़ कम जो बेवाएँ हैं इनके प्लीज़ केसेस हल करें आप, जो कि ज़मीनों के केसेस हैं और ये बेचारी इनके लिए बड़ा बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। मैं आपको सिर्फ एक वाकया बताना चाहता हूँ। जब मैं शुरू की पॉलिटिक्स तो मुझे एक खातून ने अपने खून से खत लिखा और उसने कहा कि मैं और मेरी बेटी हम पुलिस स्टेशन जाते हैं, मेरे हस्बैंड को किसी ने कत्ल कर दिया, हम वो कत्ल का केस के लिए FIR के पीछे पुलिस थाने जाते हैं, वहाँ वो पुलिस वाले जान के हमारा केस डिले करते रहते हैं, हमें बार बार जाना पड़ता है और हमें बुरी नज़र से देखते हैं,
तो वो कहती कि मेरी आज ये हाल है कि मैं अपनी बेटी और हम यानी हम किसके पास जाएं। तो मैं इंशाल्लाह मैं आज सबके सामने आज वादा करता हूँ कि ये मेरा अज़म है कि ये जो हमारा कमज़ोर तबका है जिनसे जुल्म होता है, ये जो हमारी बेवा हैं, हमारे जो बेचारे गरीब तबका है जेलों में, मैं जब जेल में था सिर्फ गरीब लोग ही नज़र आते हैं, और जेलों में भी मैं आज ये कहना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह हम अपने वकीलों के ग्रुप्स वकीलों को भेजेंगे जेलों के अंदर, कम से कम जाके देखें जेल के अंदर जो जो पड़े हुए हैं लोग, इनसे देखें तो सही कि क्या इनके मसले मसाइल हैं। कई बेचारे फीस नहीं दे सकते, जेलों में बेचारे पड़े हुए हैं और बुरे हालात में रह रहे हैं, और कईयों का सिर्फ जुर्म है उनकी गुर्बत। तो हमने एक वो भी करना है और फिर पुलिस का हमने निज़ाम ठीक करना है। पहले मुझे केपी की बड़ी खुशी है कि केपी के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है पुलिस में, और मैं बड़ा शुक्र गुज़ार हूँ कि जिस तरह केपी की पुलिस ने एक ऐसी तब्दीली ले के आई कि हमारे इलेक्शन की जीतने की एक बहुत बड़ी वजह यह थी कि पुलिस तब्दील हो गई। वहाँ लोगों को इत्माद आ गया पुलिस के अंदर, वहाँ जुर्म नीचे आ गए, और वो सिर्फ इसलिए था कि हमने पुलिस को प्रोफेशनल किया। और एक पुलिस के जो आईजी थे जिन्होंने ये सारी रिफॉर्म्स की, उनका नाम था नासिर दुरानी, वो तब आईजी थे। अब मैंने नासिर दुरानी को ये कहा है और वो मान गए हैं कि अब वो पंजाब पुलिस को ठीक करने के लिए उनको हम एडवाइजरी दे रहे हैं पंजाब की कैबिनेट के अंदर, और हम उनको ये रोल दे रहे हैं कि पंजाब की पुलिस को ठीक करें जिस तरह उन्होंने पख्तूनख्वा की पुलिस को ठीक किया था। क्योंकि ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, हम इस वक्त डायरेक्टली इंटरफेयर नहीं कर सकते सिंध में, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलकर कि सिंध की पुलिस को ठीक किया जाए। और एक पुलिस का जो बड़ा एक अफसोसनाक इस मुल्क का मसला है, और ये फैलती जा रही है बात कि बच्चों से बहुत ज्यादती हो रही है। कसूर का एक केस सामने आ गया, लेकिन वो क्योंकि सामने आ गया, और इतने ज़्यादा केसेस हैं जब आप सुनते हैं, लेकिन माँ बाप शर्म आती है, वो बेचारे डर बात नहीं करते। तो मैंने पुलिस के साथ हमने मिलके ये जो बच्चों से ज़्यादती होती है इनके ऊपर हमने बड़ा सख्त एक्शन लेना है, और इंशाल्लाह हमारे जो ह्यूमन राइट्स की हमने मिनिस्ट्री बनाई है उसका असल मकसद एक मकसद भी ये होगा कि ये जो बच्चों चाइल्ड अब्यूज जो है इसके ऊपर हम पूरा जोर लगाएं ख़त्म करने के लिए। छठा जी तालीम का जोर सबसे ज़्यादा लगाना है सरकारी स्कूलों के ऊपर। गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जब तक तालीम ठीक नहीं हो गई हम अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकेंगे, मुल्क ऊपर नहीं आ सकेगा। अक्सरियत हमारे बच्चे गवर्नमेंट स्कूलों में जाते हैं, गवर्नमेंट स्कूलों का बुरा हाल है, और क्योंकि गवर्नमेंट स्कूलों का बुरा हाल है तनख्वाहदार लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में भेजते हैं, और प्राइवेट स्कूलों के अंदर कई दफ़ा रेगुलेटेड फीस नहीं है, फीसें बढ़ जाती हैं, किताबों के कॉस्ट बढ़ जाते हैं। और मुझे पता है कि जो हमारे तनख्वाहदार तबका है वो किस तरह की कुर्बानियां दे रहा है अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाने के लिए। मुझे पता है कि कई दो दो नौकरियां कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि उनके बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ जाएं। लोग अपनी कुर्बानी दे देते हैं लेकिन वो अपने बच्चों की कुर्बानी नहीं देना चाहते, वो चाहते हैं बच्चे कम अज़ कम उनको सही तालीम मिले। इसलिए सबसे ज़्यादा तो हमने ज़ोर लगाना है गवर्नमेंट स्कूलों की स्टैंडर्ड ठीक करना। पख्तूनख्वा के अंदर कई गवर्नमेंट स्कूलों की स्टैंडर्ड इतनी हुई कि प्राइवेट स्कूल से 1.5 लाख बच्चा गवर्नमेंट स्कूलों के अंदर आया। अब हमने इसको और लेवल पे लेके जाना है, हमने गवर्नमेंट स्कूलों की स्टैंडर्ड ठीक करनी है। उसके बावजूद जो इतने ज़्यादा हमारे बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, हम एक और चीज़ सोच रहे हैं कि डबल शिफ्ट करें, प्राइवेट स्कूलों को दावत दें कि जो गवर्नमेंट स्कूल की प्रेमिस हैं जब वो गवर्नमेंट स्कूल का टाइम ख़त्म हो तो प्राइवेट स्कूल के जो भी आना चाहता है वो किराए पर लेके तो वहाँ फिर वो क्लासेस होल्ड कर सकते हैं। लेकिन ये इमरजेंसी है, हमने अपने 2.25 करोड़ बच्चे जो बाहर पढ़े हैं हमने ये जुल्म नहीं होने देना अपनी कौम से, हमने अपने बच्चों को पढ़ाना है। और हमने मदरसा के बच्चों को नहीं भूलना। मेरी जो अब एक और भी विजन है वो ये कि मदरसे के से निकल के बच्चों को भी इंजीनियर बनना चाहिए, डॉक्टर बनना चाहिए, बड़े बड़े काम करने के लिए जनरल बनना चाहिए, जजेस बनना चाहिए। ये क्यों नहीं, हम क्यों नहीं उनको मौका देते? तो इंशाल्लाह हमने अब पूरा जोर लगाना है कि मदरसा की जो एजुकेशन सिस्टम है जिसे 24 लाख बच्चे पढ़ते हैं हमारे, उनकी स्टैंडर्ड हम रेज करें, उनको मौका दें कि वो भी
उनके वहां से भी बच्चे पढ़ के आगे बढ़ सके। फिर अस्पतालों के लिए हमने हॉस्पिटल्स के लिए एक टास्क फोर्स बनाई है। हमने जो पख्तूनख्वा के अंदर किया बड़ा मुश्किल काम है। मैं आपको एक चीज समझा दूं, शौकत खानम बनाना हॉस्पिटल, एक नया हॉस्पिटल बनाना, उसमें नए निज़ाम बनाना, उसके अंदर नई उसके अंदर नया सिस्टम ला लेके आना, मेरिट का निज़ाम बनाना, सज़ा और जज़ा, आसान काम है। लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल जिसमें एक पुराना निज़ाम आया हुआ है, एक फरसूदा निज़ाम, उसको ठीक करना बहुत मुश्किल काम है। हमने बड़ी कोशिश की, बड़ा ज़ोर लगा के पख्तूनख्वा के अंदर आखिरी साल में, 5 साल जोर लगाया, आखिरी साल में गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तब्दीली आनी शुरू हुई। अभी भी नहीं आई सही तरह, लेकिन जब तक हम गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की मैनेजमेंट सिस्टम बदलेंगे नहीं, वो प्राइवेट हॉस्पिटल का नहीं मुकाबला करेंगे, फिर होगा क्या कि अमीर आदमी प्राइवेट हॉस्पिटल और गरीब आदमी गवर्नमेंट हॉस्पिटल। हमने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को ठीक करना है और उसके लिए मैंने एक टास्क फोर्स बनाई है। वो पूरी जाके 2 सूबों में, तो हमारी जिधर गवर्नमेंट है उधर तो हम पूरा जोर लगाएंगे, और सिंध में हम पूरी कोशिश करेंगे कि सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलकर गवर्नमेंट स्कूलों, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की स्टैंडर्ड ठीक करना। और जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सारे पाकिस्तान के अंदर हेल्थ कार्ड लेके आएंगे। पख्तूनख्वा के लोगों को जो हेल्थ कार्ड था, 5.5 लाख रुपए की जो इंश्योरेंस थी कि गरीब घराने में अगर कोई बीमार हो जाता है तो 5.5 लाख रुपए तक वो खर्च कर सकता है। इंशाल्लाह ये सारे पाकिस्तान के अंदर इंशाल्लाह हम हेल्थ इंश्योरेंस लेके आएंगे, ताकि गरीब घराने बेचारे, पहले मुश्किल है खाना पीना मुश्किल है, तो कोई बीमार हो जाए तो कम से कम उनके पास हेल्थ कार्ड हो, वो किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सके। फिर जो मसला है पानी का, बहुत बड़ा मसला है, ये बड़ी देर से आ रहा था, इसके ऊपर किसी ने सोचा नहीं कि ये इतना बड़ा मसला ये होता ना अगर पहले से इसकी तैयारी होती। अब हमारे ऊपर अभी इसकी इमरजेंसी है। सबसे पहले तो हमारे शहरों के अंदर अब मुश्किल पड़ गई, कराची में पानी नहीं है, सब जानते हैं कि टैंकर माफिया आ गया है, वो लोग पानी देने पे पैसा बना रहे हैं, क्या हालात हैं कराची के। ये कोयटा के अंदर वहाँ पानी नहीं है, इस्लामाबाद में कई इलाकों में पानी नहीं है। और ये जो मसला है पानी का, ये आज नहीं है, देर से आता जा रहा था, किसी ने इसके ऊपर सोचा नहीं है। इसके ऊपर हम पूरी मिनिस्ट्री बना रहे हैं पानी के ऊपर, और पूरा जोर लगा रहे हैं, पहले शहरों में कैसे पानी, फिर हमने कैसे पानी को बचाना है। किसानों के लिए हमने पूरी कोशिश करनी है कि उनको नए तरीके बताए जाएँ कि पानी किस तरह बचा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर पानी फसलों के लिए किसान देते हैं, लेकिन जो तौर तरीके हैं दुनिया में बड़े ज़बरदस्त तरीके हो गए हैं पानी बचाने के लिए, स्प्रिंकलर सिस्टम वगैरह वगैरह, ड्रिप इरीगेशन, ये पूरी हम किसानों की मदद करेंगे उसके ऊपर। कैनाल्स, ये जो नहरों की लाइनिंग करेंगे ताकि उससे पानी, उसमें भी पानी बच सकता है, लेकिन इस वक्त एक डैम बनाना तो अब नागुजीर हो गया है कि बाशा डैम हमें हर कीमत पर बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने ना बनाया तो आगे जाके हमें बहुत बड़े मसले आएंगे। इसका डैम क्यों नहीं बनती, हमारे पास पैसा नहीं है। तो इंशाल्लाह डैम के लिए जिस तरह चीफ जस्टिस ने बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है, ये सारी कौम मिलके, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से हम मिलके पूरी कोशिश करेंगे कि पैसा इकट्ठा करें बाशा डैम बनाने के लिए। फिर 9वीं चीज़, किसान। पाकिस्तान में अगर हमने सबसे तेज़ी से अगर आगे बढ़ना है तो हम किसानों की मदद करें। किसानों के पास जब तक पैसा नहीं आएगा वो अपनी ज़मीन पर नहीं लगाएंगे, और वो ज़मीन पर नहीं लगाएंगे पैदावार नहीं बढ़ेगी। तो गवर्नमेंट ने मदद करनी है किसान पैसा बनाए, और पैसा तब बनाएगा जब हम उसके खर्चे कम करें और पैदावार की कीमत बढ़ाएं और उसकी यील्ड बढ़ाएं, यानी कि 1 एकड़ से वो ज़्यादा पैदावार निकाल सके। अब उसके लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो है एग्रीकल्चर रिसर्च। हमारे पास फैसलाबाद यूनिवर्सिटी ज़बरदस्त होती थी, वो हमने जिस तरह बाकी इदारे तबाह हुए वो भी पीछे रह गया। तो सबसे ज़रूरी है एग्रीकल्चर रिसर्च, हमने किसानों के लिए रिसर्च करनी है। ये हम सोचें कितनी अफसोस की बात है कि हमारे बेचारे किसान हिंदुस्तान से सब्जियों के बीज लेते हैं ताकि उनकी पैदावार बढ़ जाए, हम क्यों नहीं कर सकते। तो इंशाल्लाह हम पूरा जोर लगाएंगे किसानों की हर तरह मदद करने के लिए, लेकिन रिसर्च सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। फिर पानी का बेहतर इस्तेमाल करना, वो फिर दूसरी चीज़, और कैसे वो पैदावार बढ़ा सकते हैं। उसके बाद हमने बड़ी ज़रूरी हैं सिविल सर्विस रिफॉर्म्स, यानी हुकूमत पॉलिसी बनाएगी और अगर पॉलिसी को सिविल सर्विस उसको
एक्सिक्यूट नहीं करेगी सही तरह, अगर सिविल सर्विस अपना काम नहीं करेगी, तो हम तो जो मर्जी पॉलिसीज बनाते जाएं। 60 की दही में 1960s में पाकिस्तान की सिविल सर्विस सारे एशिया में बेहतरीन सिविल सर्विस मानी जाती थी। हमारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट हमारी अपनी सिविल सर्विस ने किए थे, हमारी सिविल सर्विस दुनिया में उसकी अच्छी रेपुटेशन थी। हमारी बदकिस्मती, हमने सियासी मुदाखलत से मेरिट खत्म करके, प्रोफेशनलिज्म खत्म करके आज हमारी सिविल सर्विस उस मेयार की नहीं रही। अब हमने अपनी सिविल सर्विस को उठाना है, तो हम उसके लिए रिफॉर्म्स कर रहे हैं। डॉक्टर इशरत हुसैन ने किताब भी लिखी हुई है, उनकी कमेटी बन रही है, और वो भी उस सिविल सर्विस रिफॉर्म्स के ऊपर हम पूरा काम कर रहे हैं कि हम कैसे मेरिट वापस ला सकते हैं, कैसे डीपोलिटिसाइज कर सकते हैं। मैं सिविल सर्वेंट्स को एक पैगाम देना चाहता हूं कि देखें, इंशाल्लाह हमारी हुकूमत में किसी किस्म की हम सियासी मुदाखलत नहीं होने देंगे। आप डिलीवर करें, हम आपकी सपोर्ट करेंगे। आपकी एफिलिएशन जिस मर्जी जमात से है, ये मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे सिर्फ ये चाहिए कि आप मेरे मुल्क के लिए काम करें। मैं आपसे जो दूसरी चीज ये चाहता हूं, हम आपको पूरी इज्जत देंगे। हम आपको जिस तरह बदकिस्मती से नौकरों की तरह रखा, कई सिविल सर्वेंट्स को ट्रीट किया गया, हम आपको इज्जत भी देंगे, कोई मुदाखलत भी नहीं करेंगे, आपकी पूरी मदद करेंगे, आपको इंशाल्लाह टेन्योर की भी, आपकी प्रोटेक्शन भी देंगे कि ये नहीं कि हर दूसरे दिन ट्रांसफर, आपकी वो भी मदद करेंगे। लेकिन मैं जो चाहता हूं, मैं आज आपसे ये चाहता हूं कि जो आम आदमी, हमारा आम आदमी जब सरकारी ऑफिस में आए, आपने उसको इज्जत देनी है, उसको इंसान समझना है, उसको VIP बनाना है। ये अल्लाह का काम है। वो बेचारे आम आदमी धक्के खाता फिरता है, उसके जो आम जो बेचारे के जो उसका हक है, जो उसका राइट है, वो ही नहीं उसको मिलता। एक हम इंशाल्लाह राइट टू सर्विसेज एक्ट लेके आ रहे हैं, जो हमने पख्तूनख्वा में लेके आए थे, कि अगर एक डिपार्टमेंट लोगों के काम करती है जो आम आदमी के काम, मसलन पासपोर्ट ऑफिस है, मसलन ID कार्ड है, जो भी जो आम आदमी का राइट है, अगर उसका टाइम पे काम करती है, हम उन डिपार्टमेंट्स को बोनसेस देंगे। लेकिन अगर लोगों का काम नहीं हो रहा, हम उनको पीनलाइज करेंगे, सजा और जजा का कानून लेके आएंगे सिविल सर्विसेज में। जो अच्छा काम करेगा उसको ऊपर तनख्वाहें भी आपकी ज्यादा बढ़ाएंगे। लेकिन आपने आम आदमी जो बेचारा धक्के खाता फिरता है सरकारी दफ्तरों के बाहर, उसकी आपने जिंदगी बेहतर करनी है, और इंशाल्लाह हम इसके ऊपर पूरा काम करेंगे। उसके बाद बल्दियाती निज़ाम, पख्तूनख्वा के अंदर पहली दफ़ा बल्दियाती निज़ाम लेके आए हैं, जिसके अंदर हमने नीचे तक पावर दी है, हमने उसमें से बड़ा सीखा है। अब हम सारे अब दो सूबे में जिधर हमारी हुकूमत है, एक नया बल्दियाती निज़ाम लेके आएंगे। नाजिम की डायरेक्ट इलेक्शन करवाएंगे, डिस्ट्रिक्ट नाजिम को डायरेक्टली इलेक्ट करवाएंगे, उसको हम एम्पावर करेंगे, उसके ऊपर चेक्स और बैलेंसेज होंगे, ताकि एक निचले तौर पर डेवलपमेंट हो। अब तक ये होता रहा है कि सारा पैसा पंजाब के अंदर और सिंध में चीफ मिनिस्टर के पास होता है, वो क्या करता है, वो जो पैसा जाना चाहिए बल्दियात में, वो दे देता है डेवलपमेंट फंड्स MNA और MPA को। कहीं भी दुनिया में MNA और MPA को डेवलपमेंट फंड नहीं मिलते। हाँ, उनकी आवाज़ हो सकती है, बता सकते हैं, लेकिन डेवलपमेंट होती है बल्दियात में। तो हमने बल्दियाती निज़ाम को बेहतरीन करना है। सारी दुनिया के अंदर जो मुल्क आगे हैं, उनका बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम है। उसके बाद नौजवानों के लिए पहले तो हमने नौकरियां देनी है, और नौकरियों के लिए हमने एक इंशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम बनाया हाउसिंग का। हमने बड़ा चैलेंज लिया, 50 लाख घर बनाने हैं, सस्ते घर 5 सालों के अंदर। ये बड़ा चैलेंज है, इसके ऊपर हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। हमने बाहर की एक्सपर्टीज भी ली है, पूरा ओपिनियन लिया है इस पर कि क्या सिस्टम, कैसे वन विंडो ऑपरेशन लेके आना है। ये बड़ा बड़ा चैलेंज है, लेकिन अगर ये चल पड़ा, इससे नौकरियां मिलेंगी, इससे और इंडस्ट्री चलेगी, इससे और 50 इंडस्ट्री तो डायरेक्टली इसके साथ खड़ी हो जाएंगी। तो इंशाल्लाह ये एक तरीका है कि जो हमने पहले बनाया कि नौकरियों के लिए, दूसरा हमने स्किल सिखाने हैं, हमने यानी कि नौजवानों के लिए स्किल एजुकेशन के लिए काम करना है। तीसरा कर्जे देंगे, सूद के बगैर कर्जे देंगे नौजवानों को कि अपनी वो बिजनेसेस करें। और आखिर में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत मुझे बार बार नौजवान कहते हैं, खेलों की ग्राउंडें बनानी। मैं जब क्रिकेट खेलनी शुरू की थी लाहौर में, तो वो कई ग्राउंडें गायब ही हो गई हैं, कब्जे हो चुके हैं उनके ऊपर।
कराची में वो मुझे बता रहे हैं, जावेद मियां साथ बता रहे थे कि वहां जो ग्राउंडों में, कई ग्राउंडों पे वो खेलते, वो कब्जे हो गए, उनके ऊपर घर बन गए। हमने अपने बच्चों के लिए खेलों की ग्राउंडें बनानी है, हमने लोगों के लिए पार्क्स बनानी है, और इंशाल्लाह ये एक पूरी कैंपेन आप चलाएंगे कि ये हक है हमारे लोगों का, शहरियों का, हमारी ख्वातीन को निकलने के लिए पार्क्स भी हों और बच्चों के लिए खेलों की ग्राउंड है। फिर हमने सारे पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी मुहिम शुरू करनी है दरख्त लगाने की। हमने 1 अरब दरख्त लगाए पख्तूनख्वा में, अब हमने ये सारे जो हमने तजर्बा सीखा है सारे पाकिस्तान में 1 अरब दरख्त अब हमने लगाने, ये हमारे आने वाली नस्लों के लिए ज़रूरी है। हमने शहरों के अंदर दरख्त लगाने हैं, अगर हमने शहरों में दरख्त ना लगाए तो ये गर्मी बढ़ती जाएगी, जिस तरह कराची के अंदर हीट वेव आ गया है क्योंकि वहाँ कोई दरख्त ही नहीं है, वहाँ सिर्फ सीमेंट के ऊपर धूप पड़ती है, गर्मी बढ़ जाती है, गर्मी बढ़ती है बारिशें कम हो जाती है। लिहाजा हमने ये बहुत बड़ी चीज़ है कि हमने एक बड़े पैमाने के ऊपर पाकिस्तान को हरा करना है, और ये एक सारे हमारे अपने नौजवानों को हम साथ मिलाएंगे, हमारा एक नौजवान आबादी है, इनको हम साथ मिलाएंगे और इंशाल्लाह एक बड़े पैमाने पे कैंपेन करेंगे पाकिस्तान को हरा करने के लिए। इसके साथ साथ हमने पोल्यूशन, हवा की पोल्यूशन जो कि इस वक्त लाहौर में नवंबर आने वाला है, इंतहा की पोल्यूशन है, बीमारियां इनसे फैलती हैं, पता नहीं इसे कितनी हमारे बच्चों को और बूढ़ों को कितना इफेक्ट होगा, तो इसलिए एक बड़े पैमाने पे पोल्यूशन के ऊपर हमने पूरा जोर लगाना है। हमने मिनिस्टर पूरा रखा हुआ है एनवायरनमेंट का, अमीन असलम को, और उन्होंने पोल्यूशन के ऊपर भी, दरख्त लगाने पे भी, और जो तीसरी चीज है गंदगी। हदीस है कि आधा ईमान सफाई है, और हम जितना अपने अपने मुल्क में गंदगी फैल गई है, कराची में हमने कराची को बदलते देखा, कहाँ एक साफ सुथरा शहर और कहाँ गंदगी के अंदर, हर जगह गंदगी है, और फिर हम समुंदर को भी बर्बाद कर रहे हैं गंद समुंदर के अंदर डाल के। तो ये पूरी एक कैंपेन करनी है हमने अपने मुल्क में, हमने दरिया साफ करने हैं, अपनी हवा साफ करनी है, ये जो सारा गंद पड़ा हुआ है इसके लिए, वेस्ट डिस्पोजल के लिए हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि बाहर से हम कंपनीज लेके आएँ, हमारे पास इतनी ज़्यादा यहाँ मुल्क में बेरोज़गारी है, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना है और हमने अब अपनी सफाई शुरू करनी है इस मुल्क की। तो ये मेरा बहुत बड़ा टारगेट है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह 5 साल के बाद ऐसा लगे कि जैसे आप किसी दुनिया के यूरोप के मुल्क में जाते हैं और आपको सफाई नज़र आती है, और ये कोई बड़ी मुश्किल चीज़ नहीं है, इसके लिए इरादा चाहिए सिर्फ। और फिर टूरिज़म, जितना ज़्यादा पाकिस्तान में टूरिज़म का पोटेंशियल है किसी को अंदाज़ा नहीं है। मैं उन चंद पाकिस्तानियों में से हूँ जो सारा पाकिस्तान फिरा हूँ, दुनिया भी फिरा हूँ। मैं आज आपको कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह जो हम नए रिजॉर्ट्स खोलने जा रहे हैं, आप स्विट्ज़रलैंड भी चले जाएं तो आपको इतनी खूबसूरती नहीं मिलेगी। इंशाल्लाह हर साल 4 नए हमने रिजॉर्ट्स खोलने हैं, ये इलेक्शन ना आता तो अभी 4 रिजॉर्ट्स खुल चुके होते पख्तूनख्वा में, लेकिन हर साल हमारा है कि 4 नए रिजॉर्ट्स खोलने हैं, टूरिज़म को हमने फ़रोग देना है। हमने जो अभी तक किसी ने सोचा नहीं है, इतनी खूबसूरत हमारी समुंदर के साथ साथ बीचेस हैं, हम क्यों नहीं हम उनको इंशाल्लाह डेवलप करेंगे, हमारी फैमिलीज जाएं वहाँ, कराची में कोई जगह ही नहीं है जाने के लिए, इतनी बड़ी आबादी है, और फिर बाहर से लोग आएंगे, ग्वादर के पास जाएं, इतनी खूबसूरत बीचेस दुनिया में नहीं है कहीं, तो इंशाल्लाह हम अपनी बीचेस का भी इस्तेमाल करेंगे और अपने खूबसूरत इलाकों का भी। फिर फाटा, 3-4 चीज़ें जो हमें, मैं आपको भी बता दूं, हमें बड़ा मुश्किल आने वाली है और उसके लिए बड़ा एक मजबूत अज़म चाहिए, इरादा चाहिए इसको ठीक करने के लिए। सबसे पहले फाटा के अंदर बहुत बुरे हालात हैं, जंग की वजह से अभी तक वहाँ तबाही है, वहाँ लोग वहाँ नॉर्मल हालात नहीं हैं, तो जल्दी से जल्दी हम कोशिश करेंगे कि फाटा और KP जामो मर्ज किया जाए और फाटा के अंदर डेवलपमेंट शुरू की जाए, और जल्दी से जल्दी लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन करवाएंगे ताकि उनके ज़रिए डेवलपमेंट शुरू की जाए। ये बहुत बड़ा इशू है फाटा का, और ये बड़ा हमें सोच समझ के करना पड़ेगा, ये आसान नहीं है लेकिन इसके अलावा रास्ता कोई नहीं है। दूसरी चीज़ बलूचिस्तान हमारा पीछे रह गया है, बलूचिस्तान के अंदर हालात बुरे हैं, और इंशाल्लाह हमारी हुकूमत अब बलूचिस्तान में पूरा ज़ोर लगाएगी। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो लोग नाराज़ भी हैं, जो मिलिटेंट्स भी बन चुके हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उनको साथ लेके आएँ।
جو بھی ایشوز ہیں بلوچستان کے انشاءاللہ ہم حل کریں گے اور پورا زور لگائیں گے جس میں میں خود پورا زور لگاؤں گا ساؤتھ پنجاب کا جو ہم نے فیصلہ کیا کہ یہ اس کا صوبہ بنے گا یہ بالکل بننا چاہیے 12 کروڑ کا پنجاب ہے ایک لاہور سے بیٹھ کے 12 کا پنجاب کی حکومت نہیں ہو سکتی صحیح طرح تو انشاءاللہ ہم اس کے اوپر بھی فوری طور پہ کام شروع کریں گے اور کراچی کی میں پھر سے بات کر دوں کراچی اگر نہیں اٹھے گا کراچی پاکستان کا فائنینشیل کیپٹل ہے اگر کراچی کے حالات اچھے نہیں ہوں گے پاکستان کے معاشی حالات اچھے نہیں ہوں گے تو کراچی کے لیے ٹرانسپورٹ ہم نے کرنی ہے اور وہ انشاءاللہ ہم سندھ حکومت کے ساتھ پوری مدد کریں گے کراچی کی پولیس جو ساری سندھ کی پولیس لیکن کراچی میں لا اینڈ آرڈر رینجرز صرف نہیں رکھ سکتے پولیس کو ٹھیک کرنا پڑے گا کراچی کا جو یہ گندگی ہے کوڑا کرکٹ ہے یہ اس کے لیے ہمیں صفائی کرنی پڑے گی اور کراچی کا پانی کا بہت بڑا ایشو ہے اور اس کے لیے ہم پورے پروگرام بنا رہے ہیں ڈیسیلیشن پلانٹ بھی اور بھی کہ ہم نے کیسے کراچی کے لوگوں کو پانی دینا ہے ہماری نیشنل ایکشن پلان 20 پوائنٹس تھے یہ ساری پارٹیز کا متفق فیصلہ تھا اس کے اوپر ہم انشاءاللہ پورا کام کریں گے امپلیمنٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ کا کام ہے کہ جو ساری پارٹیز نے 20 پوائنٹس کا نیشنل ایکشن پلان کے اوپر ساری پارٹیز مانی ہوئی ہیں انشاءاللہ یہ ہم پوری طرح امپلیمنٹ کریں گے کیونکہ دہشت گردی کو ہم نے اس ملک سے ختم کرنا ہے امن جب تک نہیں آئے گا اس ملک میں خوشحالی نہیں آ سکتی فورن پالیسی میرے سارے جتنے بھی پاکستان کے ہمسایہ ہیں ان سب سے میری بات ہوئی ہے ان سب نے مجھے ٹیلی فون کیا ان کا شکریہ انشاءاللہ ہم سارے ہمسایوں سے اپنے تعلقات بہترین کریں گے پاکستان کو امن کی ضرورت ہے میں پھر سے کہہ رہا ہوں امن جب تک نہیں آتا ہم اپنے یہ جو ہمارا آدھی آبادی غربت کی لکیر یا اس سے نیچے ہے ہم اس کو اوپر نہیں اٹھا سکتے تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم سارے ہمسایوں سے اپنے بہترین ریلیشن شپ کریں جو میرا آخری پوائنٹ ہے وہ یہ کہ ہم انشاءاللہ پاکستان کو ایک فلائی ریاست بنانا چاہتے ہیں شروع تو ہم اس طرح کریں گے کہ جو ہمارے جو بچے سڑکوں پہ ہیں جن کو اسٹریٹ چلڈرن کہتے ہیں ان کے لیے ہم نے یہ ہماری ذمہ داری ہے یہ بچے ہمارے ہیں ہم اگر ان کا دھیان نہیں رکھ سکتے تو اور کون رکھے گا تو جو ہمارے اسٹریٹ چلڈرن ہیں ہماری بیوہ عورتیں ہیں جن کے لیے برے حالات میں رہتی ہیں اور ہمارے معذور ہیں جو ہینڈی کیپڈ ہیں یہ ان سب کی ہم نے ذمہ داری لینی ہے یہ میں یہ چاہتا ہوں میں آخر میں صرف آپ سب سے جو اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں دیکھیں میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے دل میں رحم پیدا کریں انسانوں کے اور جانوروں کے معاشرے میں فرق ہے جانوروں کے معاشرے میں سروائیول آف دا فٹسٹ جس کی لاٹھی اس کی بھینس جانوروں کے معاشرے میں رحم نہیں ہوتا انسانوں کے معاشرہ ہوتا ہی وہ ہے جس میں انصاف ہوتا ہے اور جس میں رحم ہوتا ہے جس میں آپ کو فکر ہوتی ہے اس طبقے کی جو پیچھے رہ گیا ہے آج اگر ہم نے وہ اس کو فلاحی ریاست جس کے لیے ایک عظیم خواب کا نام تھا پاکستان اگر ہم نے بنانا ہے تو ہم نے ان اصولوں پہ جانا پڑے گا جن اصولوں کے اوپر مدینہ کی ریاست بنائی گئی تھی مدینہ کی ریاست میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا سوچے کوئی انہوں نے رومن امپائر سے کوئی قرضے مانگے تھے یا پرشین امپائر سے یا انہوں نے کوئی امداد مانگی تھی انہوں نے اپنے لوگوں کو کھڑا کر دیا تھا انہوں نے انسانوں کے اوپر ساری توجہ دی تھی ان کی تعلیم پہ ان کو انصاف دینے پہ ان کی بنیادی ضروریات پوری کرنے پہ انہوں نے صادق جو وقت خلیفہ تھے یا جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سارے عرب کے اوپر بھی فتح کر دیا تو انہوں نے اپنی زندگی نہیں بدلی انہوں نے محلات نہیں بنائے سادگی اختیار کی تو میں آج اپنی قوم سے آپ سب کے سامنے کہتا ہوں میں آپ کو سادہ ترین زندگی گزار کے دکھاؤں گا صرف مجھے جو سیکیورٹی کی وجہ سے جو مجھے مسئلے آتے ہیں اس کی وجہ سے مجھے یہ گارڈز وغیرہ رکھنے پڑتے ہیں میں آپ کو ایک ایک پیسہ آپ کا بچا کے دکھاؤں گا آپ کا پیسہ میں بچاؤں گا اور وہ سارا اپنی اس 50% نچلے طبقے کے اوپر خرچ کرواؤں گا کوئی بزنس میں نہیں کروں گا جب ایک حکمران بزنس کرتا ہے تو وہ نقصان پہنچاتا ہے ملک کو اس لیے جب تک آپ کی وجہ سے میں اقتدار میں ہوں کوئی بزنس میں نہیں کروں گا
कोई किसी किस्म की मैं उन यानी आप एक अपने ज़हन में एक चीज डाल लें कि जो लोग आपके मुखालिफ हैं, जो आपके दुश्मन हैं, जो आपका पैसा चोरी करते हैं, वो मेरे दुश्मन हैं। मेरा उनसे किसी से कोई जाती लड़ाई नहीं है। मेरा सिर्फ मसला ये है कि जो लोग आपका पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके जाते हैं, वो आपकी तबाही करते हैं। तो आपने मेरी मदद करनी है अपना पैसे की हिफाजत करने के लिए। कौन सा इंसान है कि जिसके घर में चोरी हो रही हो और वो चुप करके बैठे कहने जी पुलिस खुद ही पकड़ लेगी? आप चोर को पकड़ के करके पुलिस के हवाले कराते हैं। जब मुल्क में करप्शन होती है, आपका पैसा चोरी हो रहा है, आप गरीब हो रहे हैं, आप मकरूज हो रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है कि आप उनको रोकें। आप मेरी मदद करें उनको रोकने के लिए। और इसी तरह जब हमारी हुकूमत कोई भी आपका पैसा, आपका टैक्स का पैसा गलत इस्तेमाल करेगी, अब तो सोशल मीडिया का जमाना है, आपको बोलना चाहिए, आप हमारे ऊपर चेक रखें, आपको ये, क्योंकि ये आपका पैसा है। तो हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम आपके पैसे की, मैं आपके पैसे की हिफाजत करूं। आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप मेरी टीम बन के मदद करें मेरी अपने पैसे की हिफाजत करने के लिए। मैं इंशाल्लाह आपको ये सबको इत्माद दिलवाना चाहता हूं। अल्लाह ने हमारे मुल्क को सब कुछ दिया है। इस मुल्क में अल्लाह ने कोई कमी नहीं छोड़ी। ये अल्लाह की खास नेमत है, ये पाकिस्तान जो है, हमने इसकी हिफाजत करनी है। हमने इसको अपना मुल्क समझ के रहना है। जब सरकार का पैसा चोरी होता है तो हम सब ने मिलकर उसकी हिफाजत करनी है। और इंशाल्लाह एक दिन आएगा, जो मैं आपको अपनी विजन दे देता हूँ, मेरी विजन ये है पाकिस्तान की कि एक दिन आएगा कि पाकिस्तान में कोई ज़कात लेने वाला नहीं मिलेगा। पता नहीं मैं तब जिंदा हूँगा या नहीं, लेकिन मेरा ईमान है कि वो अगर हम इस तरफ चल पड़े, हम नेशन बिल्डिंग की तरफ चल पड़े, एक दिन आएगा कि पाकिस्तान में कोई ज़कात लेने वाला नहीं मिलेगा। और हम इंशाल्लाह उन मुल्कों की मदद करेंगे जिनको अल्लाह ने ज़्यादा नहीं दिया, जिधर गरीब लोग हैं, हम वो मुल्क होंगे जो लोगों की मदद किया करेंगे। वो है मेरा आइडिया पाकिस्तान का। मैं वो पाकिस्तान देखना चाहता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद।